بسم الله الرحمن الرحيم. Class 10. Now we are going to study chemistry. Chapter number 10. Acids, bases and salts. As in block 2 of chemistry, in previous week, we had studied introduction, concept of acid, base, of Arrhenius, Bonsall, Slurry, Lewis concept. Then we had studied general properties of acid. So in this week, we are going to study general properties of bases, then we will discuss pH scale and indicators, then we will discuss measuring of pH solution, salts and its preparation. Okay? And in next week, we will study types of salts, uses of salt, neutralization reaction, exercise, and then in last, we will study short question and long question. Clear? Today, we will learn general properties of bases, in which we study chemical properties with when acid reacts with base, when base reacts with ammonium salt, when base reacts with hydroxide. Okay? Then we will move on to study uses of base. Then we will study an important topic, stomach acidity, and then we will discuss process of etching. Clear? Now we are going to start our lecture by discussing general properties of bases. Physical properties of bases beta hum chapter ke start mein discuss ki thi, aap log wahi properties yaad karenge is topic mein. Theek hai, ab chalte hain beta chemical properties ki taraf. First beta aapke paas yahan pe aa jata hai when base reacts with acid. Theek hai, aapko acche se pata hai beta, when acid and base react, they form salt and water, and this reaction is called neutralization reaction. Theek hai, यहाँ पे बेटा आपके पास इक्वेशन में देखें, आपके पास KOH दिया हुआ है. जब KOH रिएक्ट करेगा एसिड के साथ, H2SO4 के साथ, उसी तरीके से इसके सल्फेट आयन ब्रेक होंगे सल्फ्यूरिक एसिड के, और आपके पास सॉल्ट बनेगा. कौन सा? K2SO4 पोटेशियम सल्फेट सॉल्ट बन देगा, और साथ साथ आप उसमें रिलीज करवाएंगे वाटर. क्लियर? अनदर रिएक्शन फ्रॉम बेसिस इज व्हेन बेसिस रिएक्ट विद अमोनियम सॉल्ट. ठीक है, अल्कली रिएक्ट विद अमोनियम सॉल्ट टू लिबरेट अमोनिया गैस. ठीक है, यहाँ पे ये बेटा आपका बुलेट पॉइंट है कि जब बेस अमोनियम सॉल्ट के साथ रिएक्ट करेगा तो वो क्या बनाएगा? अमोनिया गैस. अपनी इक्वेशन को देखते हैं बेटा, आपके पास यहाँ पे आप क्या दिया हुआ है, NH4Cl. व्हेन इट रिएक्ट विद बेस, आपने जब इसको बेस के साथ रिएक्ट करवाया तो आपके पास क्या बना? सॉल्ट को बेस के साथ रिएक्ट करवाया, आपके पास NaCl बना, कॉमन सॉल्ट. लिबरेशन हुई किसकी? अमोनिया गैस की, NH3 की, और वाटर का मॉलिक्यूल बन गया. ठीक है, एज अ बाय प्रोडक्ट. इसी तरह आप यहाँ पे देखें, आपने जब रिएक्शन करवाया NH4SO4 का किसके साथ? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ. तो बेटा उसने कौन सा सॉल्ट बनाया? उसने कैल्शियम सल्फेट बनाया. लिबरेशन करवाई अमोनिया गैस की, और उसी तरह वाटर एज अ बाय प्रोडक्ट भी यहाँ पे हमारे पास बन गया. ठीक है, इन इक्वेशन को इसी तरह आप लोग मेमोराइज करेंगे. ठीक है, now we are going to discuss the third heading, that is precipitation of hydroxide. beta ye bahut bahut important log hai from this chapter. theek hai, isko aapne bahut acche se yaad karna hai. har equation ki apni apni precipitation ke colors honge, usko yaad karne hai. mcq short as well as long, ye teenon ke hisab se bahut important topic hai. theek hai, ab beta sabse pehle to discuss karte hain what is precipitation. beta precipitation kya hoti hai? precipitation hota hai coagulation of two compound at some point. theek hai, jab aapke do solutions aapas mein react kare to wo point jahan pe dono aapas mein aakar meet up karte hain, wahan pe chote chote zarraat coagulations ban jati hain jo ke soluble nahi hoti. theek hai, aur hame wahan pe batati hain ki ye reaction proceed ho gaya hai. theek hai, isko dekhte hain, precipitation ko samajhte hain, aur at the end pe discuss karenge ki precipitation kya hai. clear? Now move on to these reactions. Alkali precipitate insoluble hydroxide. वो क्या कह रहे हैं कि अल्कली क्या करवाते हैं? Insoluble hydroxide को precipitate करवा देती है when added to solution of salt or heavy metal. जब आपके पास heavy metals के salt का solution बना और उसमें आप कोई अल्कली डाले तो वहां पे precipitation का reaction perform होता है. ठीक है, salt आपके पास copper, iron, zinc, lead, calcium कोई भी हो सकता है. clear? Now let's have a look on our first equation, that is जब आपके पास बेटा कैल्शियम कॉपर का सॉल्ट है. ठीक है, कॉपर सल्फेट मौजूद है, आपने उसका रिएक्शन करवाया सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ एंड अल्कली, तो बेटा उसने आपके पास क्या बनाया? कॉपर हाइड्रोक्साइड. ठीक है, और साथ आपके पास Na2SO4 बन गया. ठीक है, कॉपर हाइड्रोक्साइड के प्रेसिपिटेट का कलर क्या होगा? ब्लू. ये देखिए बेटा, आपके पास यहाँ पे शो किया गया, दिस इज अ टेस्ट ट्यूब. ये वो पॉइंट है जहाँ पे आपने ऊपर से सोडियम हाइड्रोक्साइड डाली और नीचे आपके पास कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन मौजूद था,
जब इन दोनों का रिएक्शन हुआ तो यहाँ पे ये देखिए ये कोएगुलेशन आपको नजर आ रही है, इसको प्रेसिपिटेशन कहते हैं, ठीक है, जो कि सॉल्युबल नहीं है, ठीक है, लेकिन ये छोटे छोटे कोएगुलेशन होगी, क्लॉटिंग जिसको कह लें आप, जब रिएक्शन प्रोसीड हुआ, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बन गया है, ये आपके पास बन रहा है कॉपर हाइड्रोक्साइड, जिसके ब्लू प्रेसिपिटेट्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं, क्लियर। नाउ लेट्स हैव अ लुक ऑन अनदर रिएक्शन, दैट इज बिटवीन जिंक क्लोराइड एंड अल्किली NaOH। जब आपने जिंक क्लोराइड और अल्किली का रिएक्शन करवाया उसी तरीके से बेटा आपके पास जिंक हाइड्रोक्साइड के व्हाइट प्रेसिपिटेट्स बनेंगे और साथ आपके पास सॉल्ट बन जाएगा NaCl। लुक ऑन द डायग्राम, ये देखें ये टेस्ट ट्यूब है बेटा, यहाँ पे आपके पास क्लियर सॉल्यूशन मौजूद था किसका, जिंक क्लोराइड का, उस पर जब आपने NaOH की पासिंग करवाई तो जहां पे वो मीटअप हुआ, जहां पे रिएक्शन प्रोसीड हुआ, वहां पे देखें आपके पास स्पेसिफिकेशन हो गई है फॉर जिंक हाइड्रोक्साइड, क्लियर। यहाँ पे जिंक हाइड्रोक्साइड के प्रेसिपिटेट आपके पास फॉर्मेशन में आ गए हैं। नाउ लेट्स हैव अ लुक ऑन अनदर इक्वेशन, दैट इज बिटवीन FeCl3 एंड अल्किली NaOH, ठीक है बेटा। जब आपने इन दोनों का रिएक्शन करवाया तो आपके पास ब्राउन प्रेसिपिटेट्स बनेंगे किसके, FeOH साइज के, ठीक है। डायग्राम को देखें बेटा, ये आपके पास ब्राउन कलर का सोल्यूशन है किसका, FeCl3 का। जब आपने इसका रिएक्शन करवाया NaOH के साथ तो वो पॉइंट जहाँ पे ये दोनों मीटअप हुए वहां पर प्रेसिपिटेट्स बन गए किस कलर के, ब्राउन कलर के, ठीक है। अब बेटा कल आपको प्रेसिपिटेशन का क्लेरिफाई हो गया कि प्रेसिपिटेट क्या है, कोएगुलेशन, डेपोजिशन, कलेक्शन, क्लोटिंग, रिएक्शन प्रोसीड होने पर जो जो चीजों को होता है जो सॉल्युबल नहीं होते लेकिन रिएक्शन प्रोसीड करवाते हैं एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं, ठीक है। अब आप अपनी एक और क्वेश्चन देखें बेटा, यहाँ पे आपके पास लेड नाइट्रेट का सॉल्ट मौजूद है, यहाँ पे आप यहाँ पे देखें इसका सोल्यूशन लेंगे जब उसका रिएक्शन करवाएंगे NaOH के साथ तो बेटा आपके पास क्या बनेगा, आपके पास व्हाइट प्रेसिपिटेट बनेंगे लेड हाइड्रोक्साइड के, ठीक है। और इसकी डायग्राम को देखें बेटा, यहाँ पे ये देखिए ये आपको प्रेसिपिटेशन नजर आ रही है इसकी, ये क्लियर सोल्यूशन था जब आपने उसमें अल्किली ऐड करी तो यहाँ पे व्हाइट कलर के प्रेसिपिटेशन बन गए, क्लियर। नाउ लुक ऑन टू अनदर रिएक्शन, दैट इज बिटवीन CaCl2 एंड सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसमें भी बेटा आपके पास व्हाइट प्रेसिपिटेट बन गए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के, लाइक दिस, क्लियर। नाउ द लास्ट इक्वेशन फॉर दिस टॉपिक इज, आपके पास बेटा FeSO4 है, इसका सोल्यूशन मौजूद है, जब आपने उसका रिएक्शन अल्किली के साथ करवाया NaOH के साथ तो बेटा आपके पास डर्टी ग्रीन कलर के प्रेसिपिटेट बनेंगे FeOH ट्वाइस के, ठीक है। डायग्राम पे देखें, दिस इज अ डर्टी ग्रीन कलर और ये क्या कंफर्म करता है, ये कंफर्म करता है कि रिएक्शन प्रोसीड हो गया है, ठीक है। यहाँ पे प्रेसिपिटेट किस कलर से बने हैं, डर्टी ग्रीन कलर के। बेटा इस टॉपिक को अच्छे तरीके से मेमोराइज कीजिएगा, इसके प्रेसिपिटेट के कलर को मेमोराइज कीजिएगा और ये इक्वेशन इसी तरीके से याद कीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर योर लॉ, क्लियर। टू डिस्कस यूजेज ऑफ बेसिस, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव सोडियम हाइड्रोक्साइड यूज इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सोप, ठीक है बेटा, ये सोप इंडस्ट्री में यूज किया जाता है फॉर द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सोप और क्लियरिंग एजेंट्स, ठीक है। द अदर बेस इज कैल्शियम हाइड्रोक्साइड विच इज यूज इन ब्लीचिंग पाउडर, सॉफ्टनिंग ऑफ हार्ड वाटर, बेटा जो आपके पास हार्ड वाटर हो जाता है उसकी सॉफ्टनिंग में यूज किया जाता है। हार्ड वाटर वो होता है बेटा जिसके अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयंस मिल जाते हैं, वो फिर हम लोग उसको यूज नहीं कर सकते वाटर को फॉर ड्रिंकिंग पर्पजेस, ठीक है। तो फिर उसमें इसको यूज किया जाता है, उस वाटर की सॉफ्टनिंग की जाती है और फिर ये न्यूट्रलाइज करवा देता है एसिडिक सॉइल को, लेक वगैरह में जब एसिड ड्रेन होती है, ठीक है। Another base is potassium hydroxide which is used in alkaline batteries, ठीक है बेटा। आपके पास जो batteries होती हैं, जो आपके पास basic base का देती हैं alkali के ऊपर, उन batteries के अंदर कौन सी bases होती है, that is potassium। We have another base over here is magnesium hydroxide that is used in neutralizing the acidity, ठीक है बेटा। आपके stomach में acidity की जो फीलिंग्स आ जाती हैं, एसिडिटी की ज्यादा एसिड स्थिति है उनकी वजह से जो आपका स्टमक डिस्टर्ब हो जाता है उसके ट्रीटमेंट के लिए बेटा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यूज किया जाता है। अभी हम डिटेल डिस्कस करते हैं स्टमक एसिडिटी को इन फर्दर लेक्चर। इट इज यूज फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ बी स्टिंग, बेटा ये जो आपको मक्खियां वगैरह कहीं काट जाए तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी क्या यूज किया जाता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यूज किया जाता है। अनदर बेस ओवर इज एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, इट इज यूज इन फायर एक्सटिंग्विशिंग प्रोसेसिंग एज अ फॉर्मिंग एजेंट, बेटा कभी आपने ऑब्जर्व किया है कि जब फायर ब्रिगेड वगैरह आके पानी करवा रही होती हैं आपको बुझाने के लिए तो वहां पे एक फॉर्मिंग एजेंट भी वो लोग डालते हैं, वो फॉर्मिंग एजेंट में आपके पास एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड होती है। ऐसा लुक ऑन द डायग्राम बेटा, आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा ये जो आपके पाइप के अंदर से फॉर्म टाइप निकल रहे हैं इसके अंदर एक कंपोनेंट मौजूद है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, क्लियर। नाउ अनदर बेस ओवर इज अमोनियम हाइड्रोक्साइड दैट इज यूज्ड टू रिमूव ग्रीस स्टेन फ्रॉम क्लोथ्स, ग्रीस के जो स्टेन होते हैं ना मतलब ऑयली बहुत हार्ड स्टेन उसको रिमूव करने के लिए ये वाली बेस यूज की जाती है, क्लियर।
अब आपके पास बेटा यहाँ पे आपके टेस्ट योर सेल्फ है, टेस्ट योर सेल्फ नंबर 10.2, इसको डिस्कस करते हैं बेटा। यहाँ पे आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हेन एसिड रिएक्ट विद कार्बोनेट एंड बाइकार्बोनेट विद गैस इवॉल्व। आपके पास आपका जो प्रीवियस लेसन लास्ट वीक में चला गया उसमें इसका आंसर मौजूद है, वहां से आप लोग जो हेडिंग है कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट की रिएक्शन की वो इसमें लिखेंगे। सेम थर्ड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन भी बेटा आपका उधर से गया, थर्ड क्वेश्चन भी आपका उन्हीं टॉपिक में से है, क्लियर। फोर्थ क्वेश्चन है, नेम द गैस लिबरेट व्हेन अल्कली इज रिएक्ट विद अमोनियम सॉल्ट। ठीक है, आपने इस गैस का नेम लिखना है जो लिबरेट होती है व्हेन अमोनियम सॉल्ट रिएक्ट। ये भी अभी हमने डिस्कस किया, उसको जाकर पढ़ें, लर्न करें और इस क्वेश्चन को अच्छे से लर्न कर लें। राइट डाउन द कलर ऑफ प्रेसिपिटेशन, अभी हम लोगों ने ये पूरा लॉन्ग क्वेश्चन डिस्कस किया, उसमें से आप फॉलोइंग सॉल्ट के कलर लिखेंगे वहां पे जो उनके आफ्टर रिएक्शन प्रेसिपिटेशन के कलर बन जाते हैं। अब आपने एक यूज है, यूजेस में से एक क्वेश्चन आ गया आपका, नेम एंड अल्कली यूज इन अल्कलाइन बैटरी, उसका नेम बताना है जो अल्कलाइन बैटरी में यूज होता है। ठीक है, तो ये आप अपने यूजेस को लर्न करें और इसमें से इसका आंसर निकालें। वन लाइन आंसर वहां मौजूद है, आप लोग वन वर्ड आंसर भी दे सकते हैं यहाँ पे, क्लियर। नाउ बेटा आपके पास आपके येलो बॉक्सेस हैं, लेकिन उस येलो बॉक्सेस के अंदर आपके पास इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से आपके पास शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है, उसको डिस्कस करते हैं डिटेल। स्टमक एसिडिटी, स्टमक एसिडिटी बेटा पहले देखते हैं कि इस हमारे स्टमक में एसिड कब स्पीड होता है, क्यों स्पीड होता है, ये हमने चैप्टर के स्टार्ट में भी डिस्कस किया था। स्टमक स्पीड केमिकल इन रेगुलर वे टू डाइजेस्ट फूड। बेटा हमारे हम काफी सारी चीजें कंज्यूम करते हैं डे में, तो उस चीज की डाइजेशन में हेल्प करने के लिए स्टमक एसिड प्रोड्यूस करता है, क्या प्रोड्यूस करता है, एसिड। ठीक है, दिस केमिकल मेनली कंसिस्ट ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड बेटा, और उसके अंदर स्पेसिफिकली HCl होती है। ठीक है, और उसमें सॉफ्ट सॉल्ट होते हैं जो कि डाइजेशन के प्रोसेस में हेल्प करते हैं, बैक्टीरिया को किल कर देते हैं, हमारे फूड में हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं ताकि हमारी बॉडी को हार्म ना हो। हाइड्रोक्लोरिक एसिड इज हाईली क्रोसिव इन नेचर। ठीक है, आप बेटा क्रोसिव का मतलब क्या है कि वो बर्निंग इफेक्ट रखने वाले एसिड होती है, लेकिन हमारे स्टमक में ऐसा क्यों नहीं होता, स्टमक में बेटा प्रोटेक्टिव थिंग्स मौजूद हैं, बट स्टमक इज प्रोटेक्टिव फ्रॉम द इट्स इफेक्टिव बिकॉज इट इज लाइन विद अ सेल। अब हमारे स्टमक की जो लेयर है ना बेटा वो बहुत थिक होती है, पहली बात तो ये। दूसरा, स्टमक में जो लेयर है वहां से ऐसी बेसिस प्रोड्यूस हो रही होती हैं जो कि एसिड के क्रोसिव नेचर को न्यूट्रलाइज कर देती हैं, तभी हमें स्टमक में इचिंग, स्टमक में बर्निंग इफेक्ट महसूस नहीं होता, क्लियर। द बेस न्यूट्रलाइज द स्टमक एसिड, यही बात मैंने आपको अभी क्लियर की। द इम्पोर्टेंट फंक्शन ऑफ दिस एसिड, अब इस HCl का इम्पोर्टेंट फंक्शन क्या है, टू ब्रेक डाउन द केमिकल बॉन्ड बिटवीन फूड, आपके फूड के अंदर केमिकल बॉन्ड को ब्रेक डाउन करें ताकि फूड के अंदर से ग्लूकोज को कंज्यूम किया जा सके, एब्जॉर्ब किया जा सके बॉडी में और हमें एनर्जी देने में हेल्प हो। ठीक है, ये बिग मॉलिक्यूल को तोड़ के स्मॉलर वन में क्रिएट किया जाए, उसको फॉरवर्ड मूव करवाया जाए, चर्निंग के प्रोसेस में डाला जाए और वहां से आगे जाकर इंटेस्टाइन में हम अपने यूजफुल प्रोडक्ट को एब्जॉर्ब कर सके। बड़े बड़े कंपोनेंट से एब्जॉर्प्शन बहुत मुश्किल हो जाती है, दैट्स व्हाई आवर फूड ब्रेक इन स्टमक एंड देन मूव ऑन फर्दर इन डाइजेस्टिव ट्रैक ताकि जाके हम वहां से मिनरल्स को एब्जॉर्ब कर लें, क्लियर। इट इज ऑल्सो किल द हार्मफुल बैक्टीरिया ऑफ सर्टेन फूड एंड ड्रिंक्स। इस मैंने आपको भी डिस्कस किया कि ये हमारे फूड और ड्रिंक्स में मौजूद बैक्टीरिया को, हार्मफुल कंपोनेंट्स को, फॉरेन पार्टिकल्स को किल करवा दे। अब बेटा क्या होता है, हाइपर एसिडिटी क्या है, समटाइम्स स्टमक प्रोड्यूस टू मच एसिड। कभी कभी हम ऐसी डाइट कंज्यूम कर लेते हैं या स्टमक हमारा इरेगुलर काम करना शुरू कर देता है, उसमें एसिड ज्यादा प्रोड्यूस हो जाती है, उस सिचुएशन को क्या कहते हैं, एसिडिटी कहते हैं। ठीक है, उसमें क्या होता है बेटा, बर्निंग सेंसेशंस महसूस होना शुरू हो जाते हैं। ये चीज अगर आप यहाँ पे समझें, पहले इसके सिम्टम्स देखते हैं, सिम्टम्स क्या है इस डिजीज की, जब ये डिजीज होती है तो आपको क्या महसूस होता है बेटा, ये देखें यहाँ पे है, सिम्टम्स ऑफ दिस डिजीज आर फीलिंग बर्निंग सेंसेशंस, आपको जलन महसूस होना शुरू हो जाती है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक में। व्हाट इज गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक बेटा, वो पूरा ट्रैक जो फूड की कंजम्पशन से लेकर के एग्जिट करने तक इन्वॉल्व है उसको गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक कहते हैं, फ्रॉम आवर माउथ टू एनस। ठीक है, इस सारे को इंटेस्टाइनल लाइनिंग कहते हैं और इसके अंदर आप में डिफरेंस कहाँ पे आता है, प्रोसेस में डिफरेंस आ जाता है, लेकिन इस सब का काम डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, कंजम्पशन और ट्रांसफर ऑफ एनर्जी टू आवर बॉडी है। ठीक है, these feelings sometimes extend toward the chest, that is called hard burning effect. अच्छा बेटा, अब आप यहाँ डायग्राम में देखें, आपको मैंने ये चीज यहाँ पे पहले डिस्कस की, स्टमक की लाइनिंग थिक होती है, लेकिन आपकी ये जो इसोफेगस है, इसोफेगस की लाइनिंग इतनी थिक नहीं होती। तो जब आपके स्टमक में ज्यादा एसिड प्रोड्यूस हो जाती है तो और वो इसोफेगस की तरफ मूव करे, आपको महसूस होना शुरू हो जाए, इस पॉइंट पे बर्निंग महसूस हो जाए, इसका क्या मतलब है बेटा, इसोफेगस की लाइनिंग थोड़ी सी थिन है तो वहां पे आपको एसिड का इफेक्ट होता है, क्योंकि स्टमक में तो आपके पास बेस प्रोड्यूस हो रही होती है इसलिए वहां पे आपको महसूस नहीं होता,
और जब एसिड ज्यादा हो जाती है और बेस उसके मुकाबले में कम हो जाती है तो आपका स्टमक जो है वो क्या करना शुरू कर देता है, बर्निंग सेंसेशन प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है। ठीक है, उस केस में आपको बेटा बाहर से अल्कली यूज करनी पड़ती है, कंज्यूम करनी पड़ती है, ताकि आप अपनी जो ओवर एसिड प्रोड्यूस हो गया उसको क्या करें, न्यूट्रलाइज कर लें। ठीक है, एक और चीज यहाँ पे अगर आपको बताएं तो, या कभी आपने देखा कि जो आपकी जब वॉमिटिंग आती है तो आपका जो थ्रोट पार्ट होता है वो बर्न होता है, वो भी इसी वजह से होता है कि वॉमिटिंग स्टमक से मूव फॉरवर्ड करती है बाहर की तरफ, तो स्टमक के अंदर तो जो चीज होती है उसके अंदर एसिड होता है, तो वो एसिड आपके थ्रोट में आके बर्निंग सेंसेशन करती है। ठीक है, आई होप आपको ये प्रोसेस अब यहाँ पे क्लियर हो गया है। अब बेटा इसकी प्रिवेंशन क्या है, हम हाइपर एसिडिटी से प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, हार्ट बर्निंग फीलिंग को अवॉइड कैसे कर सकते हैं। ठीक है, द बेस्ट प्रिवेंशन फॉर हाइपर एसिडिटी इज अवॉइड ओवर ईटिंग। सबसे पहले तो ज्यादा खाना खाना छोड़ दें। ठीक है, जब आप ज्यादा खाना खाते हैं तो जाहिर बात है उसको डाइजेस्ट करवाने के लिए आपका स्टमक मोर एंड मोर एसिड प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, और उसने क्या कहा, स्टे अवे फ्रॉम फैटी एसिड एंड स्पाइसी फूड। स्पाइसी फूड और फैटी एसिड से भी दूर है, क्योंकि बेटा फैट को ब्रेक डाउन करने के लिए ज्यादा एसिड को ब्रेक डाउन करवाना, ज्यादा एसिड को ना प्रोड्यूस करना पड़ता है ताकि फैट ब्रेक डाउन हो जाए, उसके अंदर से हमारे यूजफुल कंपोनेंट को सेपरेट कर लिया जाए। तो इन दो चीजों को करने से आपकी प्रिवेंशन होती है हार्ट बर्निंग इफेक्ट से। Another is simple and regular eating, remain in an upright position for about 45 minutes. सादा खुराक लें। ठीक है, और उसके अलावा जब आपने खाना खा लिया तो 45 मिनट तक कम से कम आप खड़े रहें। वो आपने एक बात भी सुनी होगी कि खाना खाने के बाद कम से कम 70 स्टेप्स आपको लेने चाहिए ताकि आपका जो खाना है वो जो है क्या हो जाए, हजम होने की तरफ आ जाए। ठीक है, और खाना खाते ही कम से कम उन्होंने कहा कि 45 मिनट्स आपने सीधे पोजीशन में रहना है। ठीक है, अपर पोजीशन में रहना, लेट नहीं जाना। ठीक है, एंड द लास्ट इज कीप द हेड एलिवेटेड व्हाइल स्लीपिंग। और अगर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम ज्यादा रहती है तो बेटा आप लोग सोने वक्त जो है ना, जो आपका पिलो है वो जरा ऊंचा यूज किया करें और अपना हेड थोड़ा एलिवेट रखा करें ताकि आपको स्टमक में एसिडिटी जो हो रही है उसके इफेक्ट से थोड़ा सा न्यूट्रलाइज रह सके। क्लियर। अब बेटा आपके पास एक और आपका बॉक्स है जिसके अंदर आपको बताया हुआ है प्रोसेस ऑफ कुकिंग इन इंडस्ट्री। एथिंग प्रोसेस क्या होता है बेटा, एथिंग प्रोसेस बेटा ग्लासेस के ऊपर किया जाता है। द प्रोसेस ऑफ एथिंग इज ऑन एथिंग ऑन ग्लासेस इज कैरीड आउट बाय वैक्स सेंसर्स। ठीक है, वैक्स सेंसर्स को यूज करते हुए बेटा इसको किया जाता है। होता क्या है बेटा, सेंसर्स को प्लेस कर दिया जाता है उन एरिया पे जहां पे एसिड का इफेक्ट आपने नहीं करवाना होता मिरर के ऊपर या ग्लास के ऊपर। क्लियर। फिर क्या होता है बेटा, आप उसको डिप कर देते हैं एसिड में, द सोल्यूशन कंटेन हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ठीक है, उसमें आप उसको डिप कर देते हैं, जो एरिया एक्सपोज हुआ होता है वहां डिसॉल्व करवा देती है एसिड मिरर को। ठीक है, और जो एरिया एक्सपोज नहीं होता वहां पे एसिड का कोई इफेक्ट नहीं होता, द एसिड डिसॉल्व द एक्सपोज्ड पार्ट ऑफ द ग्लास प्लस इचिंग इट और उसको एचिंग कर देती है। ठीक है, ये आपको बस बेटा डायग्राम है ये देखें। अब यहाँ पे क्या हुआ है, ये जो प्रोसेस जहाँ पे डिसॉल्वेशन हुई हुई है, ये जो आपको डिजाइन नजर आ रहा है ये किस तरह हुआ है, यहाँ पे एसिड ने ग्लास के साथ रिएक्ट कर दिया और जो क्लियर पार्ट है वहां पे मास्किंग थिंग लगाई गई थी, मास्किंग वैक्स लगा दी गई थी ताकि वहां पे एसिड का प्रोसेस ना हो। क्लियर। दिस प्रोसेस हैज बीन वेरी डेंजरस बिकॉज जाहिर बात है बेटा इसमें एसिड यूज हो रहा है तो ये डेंजरस प्रोसेस है। अगर आर्टिस्ट की बॉडी को एसिड टच कर जाएगा तो वो तो बर्न हो जाएगी, वहां से उसकी पूरी टिश्यू की लेयर खराब हो जाएगी। इट इज डेंजरस टू डील विद एसिड, येट एचिंग डन विद एसिड इज वेरी अट्रैक्टिव। लेकिन बेटा ये बहुत अट्रैक्टिव फिनोमेना होता है, जाहिर बात है जब एसिड ग्लास को डिसॉल्व करवा रही है, एक ऐसा केमिकल प्रोसेस है जिसका रिवर्स भी कोई नहीं है, तो बहुत ही एक ना लार्वेसी बहुत ही खूबसूरत सी इफेक्ट सामने आता है। ठीक है, इसलिए इस प्रोसेस को कैरी किया जाता है। ठीक है, लेकिन इस प्रोसेस को करते हुए बहुत ध्यान और बहुत प्रोटेक्शन की जरूरत है। क्लियर। अब बेटा इस टॉपिक से आपको किस तरह के एम्प्लीट्यूड आ सकते हैं वो देखते हैं। नंबर वन इज बेसिस रिएक्ट विद अमोनियम साल्ट विद ब्रेड गैस। गैस बेटा ये आपके पास चार ऑप्शन है, कौन सी गैस इवॉल्व होती है, अमोनिया गैस इवॉल्व। अनदर एमसीक्यू इज डैश हाइड्रोक्साइड इज यूज फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सोप। सोप के लिए कौन सा हाइड्रोक्साइड यूज होता है बेटा, सोडियम हाइड्रोक्साइड यूज होता है। आपकी बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। इसी तरह के एमसीक्यू बेटा आपको इस टॉपिक से आ सकते हैं, जब आप याद करें तो बुलेट पॉइंट को अच्छे से मेमोराइज कर लें। क्लियर। नाउ मूव ऑन टू शॉर्ट क्वेश्चन के बेटा, शॉर्ट क्वेश्चन किस तरह से आ सकते हैं। फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन बेटा आपको बता देता है व्हाट इज हाइपर एसिडिटी, हाउ टू अवॉइड इट। तो बेटा जिस तरीके से अभी हमने डिस्कस किया उसी तरह आप हाइपर एसिडिटी की डेफिनेशन लिखेंगे और फिर उसके प्रिवेंशन के थ्री पॉइंट हमने डिस्कस किया आप उसको लिखेंगे। इस तरह से आप ये क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे फॉर गेनिंग 2 मार्क्स। क्लियर।
Now move on to another question, that is right uses of ammonium hydroxide and aluminium hydroxide. बेटा सिंपल बेसिस के यूजेस से आप इन दोनों के यूजेस लिख देंगे फॉर गेनिंग 2 मार्क्स. इस तरह के सारे शॉर्ट क्वेश्चन आप इसको तैयार करेंगे ताकि आप पेपर में इसको टॉपिक को अच्छी तरह से अटेम्प्ट कर सकें. क्लियर है? लॉन्ग की बात कीजिए तो बेटा मैंने आपको ड्यूरिंग लेक्चर भी बताया प्रेसिपिटेशन यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट लॉन्ग है, प्लस यूजेज ऑफ एसिड एज अ लॉन्ग आ सकता है क्योंकि आपके पास यहाँ पे 5 और 2 6 बेसिस मौजूद है, तो आपने अच्छे से उसको भी लर्न करना है. क्लियर?